तो भाई आज हम आए थे, कहाँ आए थे? नेचर कैंप। और हमारे बोर पड़ाव। और हमारे साथ है प्रेरणा, निवी, संदीप, उसकी बंदी, गौरव है, देवेंद्र है और आरती। भाई सबका सामान बंटवारा हो चुका है। मेरे हाथ में पानी पाउच और एक बैग। इनके पास है चावल बनाने वाला, क्या बोलते हैं, गंजी, लकड़ी है इसमें, चटाई और पानी पाउच इसके पास भी। और ये है भैया मेन मटेरियल, हमारी जिगर की छल्ली राजा जी। और ये टमाटर पकड़ के आ गई और ये महारानी खाली हाथ। बाकी का सीन ऊपर जाके। फाइनली पहुंच गए अपने डेस्टिनेशन में। मिल गया लोकेशन, यही करते हैं सब जुगाड़। रख दिए हैं चटाई, बैठने की तैयारी। आ लिए मित्रा मिक्सचर और सब लगे हैं लड़ते झगड़ते बनाने। क्वांटिटी कुछ इतनी है। जाएंगे ना, प्याज को काट देंगे और क्या, उसी को सलाद। अरे भाई भेल खाते खाते थक गए थे, इतना कुछ बचा है। संदीप भैया ने हनुमान जी को भेल खिला दिया। भाई पत्तल में दे दे उसको, अच्छे से खाएगा। पहले तल के निकालेंगे ना। चूल्हा जला दिए हैं और तेल भी गर्म हो रहा है इधर। और इधर देख लो भैया, इधर अलग ही सीन मचा हुआ है बगल में। इधर बहन जी हमारी डरी हुई है एकदम, फेफड़ा दिल में आ चुका है। हम लोग अपना अंडा बनाते हैं, तो फेफड़ा दिल में तो रहता है। दिल के ये देख लो, ये बायो पढ़े हुए। बायो नहीं पढ़ा होना मैं, इतना बायो पढ़े हैं कि फेफड़ा भी दिल में आ जाता है इनके। फेफड़ा के अंदर रहता है। भाई चिकन बनाना चालू हो चुका है, फ्राई होने स्टार्ट हो गया। और उधर महिला मंडल मिलके बना रहे हैं चावल, वो भी जीता वाला। और मास्टर शेफ है हमारी आरती निषाद। कोई भी होटल में काम वाम हो तो बुक कर देना, ये आ जाएगी। देख लो भाई, भाई कपल का हो गया रोमांस बाजी। अब दोनों लगे हैं अपने अपने काम में एकदम। एकदम लगन से काम कर रहे हैं और ये कंप्लीटेड दोनों का हो गया। दोनों का हो चुका है इन लोग का। बर्तन बन जाई, खा पी के टन और फिर निकलेंगे। अब ये देखो खा लिया सब, हकन बैठ गए हैं यहीं पे। अब डिसाइड हो रहा है कि चिकन कौन लेके जाएगा। तो चिकन ले जा रही है इसको खाली करना, आरती। पहिनो आराम से आ जाएगा। वो आधा किलो 1 किलो टाइप है भाई, आधा किलो नहीं है। उसको ना कर बिना ना से टल्ली हो चुका है भाई। घर तो वहाँ पे उसमें रेलवे स्टेशन के पास बहुत लोग बैठे थे, दे देना।